एवरीवन, आइए मिलते हैं इन पक्षियों से। ये मैं जो पहले दिन आई थी, खिड़की में नॉक नॉक कर रहे थे, तो मैं सोच रही थी क्या है, क्या साउंड हो रहा है। फिर देखी तो ये पक्षियाँ यहाँ बैठ के वो खिड़की को ग्लास में नॉक कर रही हैं। फिर देखिए हर दिन आते हैं, हर दिन आते हैं, यहाँ बैठते हैं और जाते हैं। इनको देख के लगता है कि जैसे कोई ना कोई स्ट्रेस है, ना गम है, ना आराम से शांति से रहते हैं, यहाँ बैठते हैं और चले जाते हैं।